मेरे को तो डाउट है वो स्टार्ट भी होगी कि नहीं। सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग के साथ। और आज मेरे साथ है रिशु, मेरी बुआ का बेटा। तो हम जा रहे हैं इसका टायर डालने। यार इसकी बाइक का टायर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया और इसके लिए टायर लेके आते हैं KTM से। फिर आपको मिलते हैं सीधा ही KTM शोरूम और वहीं पे बात करते हैं, आपको टायर दिखाते हैं कि हम लोग कौन सा टायर डाल रहे हैं। तो गाइस अब चलते हैं यहाँ से और KTM मिलते हैं सीधा आपको, वहाँ आपको दिखाते हैं कि रिशु के लिए कौन सा टायर डाल रहे हैं। रिशु कौन सा टायर डाल रहे हैं? मिशलिन डालना है। चल ठीक है, मिशलिन। बाकी देखते हैं वहाँ जाके जो हमारे को अच्छा लगेगा। और ये हम पहुँच चुके KTM शोरूम। टायर देखो यहाँ पे लगे हुए हैं काफ़ी सारे टायर। तो भाई जी हाँ देखो, हाँ ये वाला है हमने डाला हुआ जो भी हमारे पास ये वाला टायर है। इसकी वैसे ये है कि ये चल लाइफ ठीक है इसकी। हो गया। तो फिर कौन सा टायर? ये वाला ठीक है ना रिशु? तो रिशु बोल रहा है ये वाला टायर डालना है। देखते हैं ज़रा, अच्छा है टायर यार। यहाँ से पूछ लेते हैं कितने का है टायर, कितने का है टायर भैया? 4 का? 4 का पड़ेगा, ठीक है, ठीक है ना। चलो तो गाइस हमने फिर डिसाइड कर लिया कि हम लोग यही टायर डालेंगे और अब ले चलते हैं इसको और फिर सीधा रिशु की बाइक में डालते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो गाइस हमने रिशु के लिए अब टायर ले लिया है और अभी हम रिशु की बाइक के लिए यार पेट्रोल लेने जा रहे हैं, क्योंकि उसकी बाइक यार काफ़ी 1 महीने से खड़ी है। तो उसमें पेट्रोल भी सूख गया, थोड़ा बहुत ही पेट्रोल था उसमें, वो स्टार्ट नहीं हो गया। तो सब पेट्रोल ले जाते हैं, फिर उसको टायर निकालने को ले जाते हैं। तो हम पेट्रोल पंप पहुंच चुके हैं। अब तेल डाल देते, खुद ही डाल। अच्छा मैं तो टंकी खोल दी थी। तो हमने तेल भी ले लिया। अब चलते हैं रिशु की बाइक को लेने। रिशु की बाइक मेरे घर के ऊपर काफ़ी दिन से खड़ी है। मेरे को तो डाउट है वो स्टार्ट भी होगी कि नहीं। तेरे क्या लगता हो जाएगी स्टार्ट? हो तो जाएगी, 1.5 महीने से खड़ी है। विल इट स्टार्ट और नॉट तेरी बाइक? ओ यार गड्डियाँ लगा देते यार, कहीं बंदे शर्म नहीं है बंदों को। वो बाइक का है? नहीं नहीं, तेरी बाइक बिल्कुल सेफ है। देखिए तो गाइस ये पहुंच चुके हैं हम रिशु की बाइक के पास। ड्यूक 250, इसमें नंबर प्लेट भी नहीं है। पहले इसकी नंबर प्लेट नीचे लगाई थी यार, वो नंबर प्लेट ही टूट गई। तो दे चाबी, दे चाबी। लाया? चाबी लाया। ऐसा तो नहीं कि नहीं लाया। तो गाइस ये बाइक ना यहाँ पे यार, ओ बॉटल गिरी। ये बाइक यहाँ पे कम से कम 2 महीने से खड़ी। देखते हैं स्टार्ट होगी कि नहीं। पहले तो तेल डाल देते इसमें। चल दे। तेल तो यार बिल्कुल ही सूख गया, आप देख सकते हो। ये देखो यार अंदर अगर दिख रहा होगा, तेल है ही नहीं है इसमें। तो डाल देते हैं तेल इसमें। कैसे ये ऐसे झाड़ तो फिर कपड़ा मार दे, कैसे चमकेगी तेरी बाइक? ले पकड़, कपड़ा नहीं है यार मेरे पास। तो अब तेल हमने इसमें डाल दिया है। अब देखते हैं यार स्टार्ट होगी कि नहीं। सबसे पहले इग्निशन दे देते हैं। कभी भी यार काफ़ी दिन टाइम बाद आप अगर बाइक स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले 2-3 बार अपना इग्निशन स्विच ऑन ऑफ करके देख लें, क्योंकि ताकि पूरे तरीके से तेल आपके जैसे नालियाँ पाइप वगैरह सूखी होती है ना भाई, तो उस टाइम उनमें पहुंच जाना चाहिए। हॉर्न में भी पानी दिख रहा है इसके। ठीक है तो देखो यार काफ़ी टाइम खड़ी हो ना बाइक यार, तब भी यही दिक्कत आती है। क्यों ज़्यादा टाइम रुक जा, स्टार्ट तो जाएगी। स्टार्ट की नहीं है, बहुत सारी चीज़ें एक बार भी होगा। छोड़ दे सर, इतना लंबा नहीं देना पड़ता, इतना लंबा नहीं देना पड़ता। सेल्फ रुक जा, सेल्फ देख, सेल्फ का ही है यार। बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। अब हमारे को करना पड़ेगा लास्ट में किसको फ़ोन? कार्तिक भाई को फ़ोन। जब भी हमारी बाइक स्टार्ट नहीं होती यार, ये देख लो। हो जाएगी हो जाएगी हो जाएगी हो जाएगी। बुड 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 कर रही है, हो जाएगी स्टार्ट।
बाइक स्टार्ट हो गया फाइनली, काफ़ी छल मारने के बाद। वाह यार, ये तो क्योंकि काफ़ी टाइम से होता है ना भाई, इंजन जो रुका हुआ है ना, तो टाइम देता है इसमें। इधर जा कपड़ा लिया सबसे पहले, अभी नहीं मारता। तो गाइस फाइनली हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है यार, काफ़ी वो मारने के बाद। ऋषु यार बेचारा पूरी तरह से डर चुका था यार कि मेरी बाइक को पता नहीं क्या हो गया यार, स्टार्ट नहीं हो रही, स्टार्ट नहीं। पर एक गाइस करती है बाइक, जब काफ़ी दिन खड़ी होगी ना बाइक यार, तो थोड़ा बहुत दिक्कत तो करती है। चलो तो गाइस ये चेक करो यार, इसका टायर दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखो टायर के हाल, ये फट चुका है टायर पूरा ही। अब रिम ना टूट जाए बस, ये डर रहा है मेरे को, ऊपर तक तो पहुँच ही जाए। काफ़ी दिन बाद यार ड्यूक 250 में वापस। और मेरी बाइक तो यार बड़ी दूर है क्यों, आज मेरी बाइक भी ले आएंगे फिर। तो थोड़ी चल भी लेगी। ये हमारा पुराना टायर निकल चुका है यार, इसकी हालत बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी, जिससे बिल्कुल ख़त्म था ये टायर। इधर से फट गया था यहाँ से। टायर बैठ चुका है और अब इसमें हवा पड़ रही है, फिर सीधा इसको बाइक में डालते हैं। और ऋषु बहुत ही खुश पड़ा है यार, रिएक्शन नहीं देने की कोशिश कर रहा है, कैमरे में रिएक्शन नहीं देने की कोशिश कर रहा है। तो भाई जी हमारा टायर भी लग चुका है अब। तो भाई फाइनली टायर पड़ चुका है यार, अब इसको चेक करते हैं ज़रा कैसा लगता है। यूँ दे दो हेलमेट दे, पल्लू चटकू भाई टायर तो मोटा ही सिक्स लग रहा है, पतला लग रहा है पर पहले वाले से पतला लग रहा है। बिन्नू भाई टायर यार, बिन्नू भाई जी यार। वो 60 पिन का डालना चाहिए था, वो 60,000 का भी। ये तो पानी पीने की है इसमें, नीचे होगी भाई टायर, अभी बैठेगा ना गौरव पुराना स्ट्रगल कर रहे हैं। बाइक नहीं निकलती। भाई क्या अपनी लाइफ है। गौरव पुराना था रियल राइडर।